आदिनाथ जी आपके लिए प्यार भरी शायरी है। तो चलिए आदिनाथ जी आपके लिए शायरी स्टार्ट करते हैं। जिंदगी में किसी का साथी काफ़ी है। आदिनाथ जी, जिंदगी में किसी का साथी काफ़ी है, हाथों में किसी का हाथी काफ़ी है। दूर हो या पास कोई फर्क नहीं पड़ता। आदिनाथ जी, दूर हो या पास कोई फर्क नहीं पड़ता। प्यार का तो बस एहसास ही काफ़ी है।